बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा जमील अहमद वल्द मोहम्मद रशीद। जमील बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं। शाबाश, आपका भी दूसरा टेस्ट है। ठीक है। अच्छा बेटा, आपसे एक सवाल भी हमने पूछना है। मुझे ये बता दें, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या चीज़ है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज ऑफ द सॉफ्टवेयर, जिसमें ना सॉफ्टवेयर होती है। ठीक है जी, तकरीबन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इज अ पैकेज ऑफ सॉफ्टवेयर का पैकेज है। अच्छा, सॉफ्टवेयर कौन कौन से होते हैं? सर उसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट। ठीक है जी, ठीक है, बैठें जी। शाबाश, वेरी गुड। टॉप रो है जी। जमील की भी दूसरा टेस्ट है। जमील को भी जो है वो आप फरमाएंगे क्या हम इसको। सर जी ये बच्चों वाले सवाल नहीं है। शाबाश शाबाश, हाँ मुझे पता चल गया है कि कोई और सोचता है। चलिए जमीन की जो है वो होने दें अभी, इसके बाद आपका टेस्ट है। हाँ शाबाश। जमीला के जंप आ गया। क्या है जी स्कोर? 45। यस सर। ठीक है जी, 45 आपका स्कोर है। मिस्टेक्स आपकी हुई हैं 17, सारी आपने ठीक की हैं। और टाइम आपका हुआ है जी 1 मिनट 23 सेकंड। जमील ठीक है बेटा, पिछली दफ़ा क्या स्कोर था? 51 नहीं 44। अच्छा नहीं 51। ठीक है, ठीक है, चलें ठीक है। शाबाश बेटा, वेरी गुड। ठीक है जी, थैंक यू।